हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम फोर्जिंग के बारे में बात करेंगे। फोर्जिंग एक मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस है। इट इज़ अ डिफॉर्मेशन प्रोसेस इन विच द वर्क पीस इज कंप्रेस्ड बिटवीन टू डाइस यूजिंग एदर इम्पैक्ट और हाइड्रोलिक लोड टू डिफॉर्म इट। इसमें क्या होता है, हम वर्क पीस को एक डाई के ऊपर रखते हैं जिसे हम बोलते हैं लोअर डाई। ओके, फिर हम अपर डाई से वर्क पीस के ऊपर फोर्स लगाते हैं जिसकी वजह से वर्क पीस डिफॉर्म हो जाता है। इसे हम बोलेंगे फोर्जिंग। ओके, forging is used to make a variety of high strength components for automotive, aerospace and other applications. The component include engine crankshaft, जो forging से component बनते हैं, engine crankshaft, connecting rods, gears, aircraft structural components, jet engine turbine parts. Okay, जो फोर्जिंग है उसे क्लासीफाई किया अकॉर्डिंग टू वर्क पीस टेम्परेचर, कोल्ड फोर्जिंग, वार्म फोर्जिंग एंड हॉट फोर्जिंग। कोल्ड फोर्जिंग में क्या होगा, हम जो वर्क पीस है जिसे हमने डिफॉर्म कराना है उसका टेम्परेचर हम रखेंगे रूम टेम्परेचर। उसके बाद हम वर्क पीस को इन बिटवीन डाई रखेंगे, फोर्स अप्लाई करेंगे और फोर्जिंग प्रोसेस हो जाएगा। ओके, इसे हम बोलेंगे कोल्ड फोर्जिंग। वार्म फोर्जिंग में क्या होगा, हम वर्क पीस का थोड़ा सा टेम्परेचर राइज कर देंगे, फिर हम वर्क पीस को इन बिटवीन डाई रखेंगे, फोर्स अप्लाई करेंगे, वर्क पीस डिफॉर्म हो जाएगा। इसे हम बोलेंगे वार्म फोर्जिंग। ओके, हॉट फोर्जिंग में क्या होगा, हम वर्क पीस का टेम्परेचर राइज करेंगे अबव द रीक्रिस्टलाइन टेम्परेचर। ओके, उसके बाद हम वर्क पीस को इन बिटवीन डाई रखेंगे, फोर्स अप्लाई करेंगे, वर्क पीस डिफॉर्म होगा। इसे हम बोलेंगे हॉट फोर्जिंग। ओके, और फोर्जिंग प्रोसेस को क्लासीफाई किया है अकॉर्डिंग टू लोड अप्लाइड, इम्पैक्ट लोड और ग्रेजुअल लोड। जब हम वर्क पीस के ऊपर इम्पैक्ट लोड अप्लाई करेंगे, किसी हाइट से डाई को वर्क पीस के ऊपर स्ट्राइक करेंगे, उसे हम बोलेंगे इम्पैक्ट लोड। ग्रेजुअल लोड, जब हम डाई को ग्रेजुअली मूव कराएंगे डाउनवर्ड। ओके, जब डाई ग्रेजुअली फोर्स एक्सर्ट करेगी वर्क पीस के ऊपर, उसे हम बोलेंगे ग्रेजुअल लोड। उसे हम हाइड्रोलिक लोड भी बोल देते हैं। ओके, बेसिकली हमारे पास थ्री टाइप की फोर्जिंग होती है, ओपन डाई फोर्जिंग, इम्प्रेशन फोर्जिंग और क्लोज डाई फोर्जिंग एंड फ्लैश फोर्जिंग। सबसे पहले हम बात करते हैं ओपन डाई फोर्जिंग के बारे में। इन ओपन डाई फोर्जिंग द वर्क पीस इज कंप्रेस्ड बिटवीन टू फ्लैट प्लेट्स और डाइस। ओके, दस अलोइंग द मेटल टू फ्लो विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन इन साइडवर्ड डायरेक्शन रिलेटिव टू दी डाई सरफेस। इसमें क्या होगा, जो हम डाई यूज़ करेंगे उसमें कुछ हम कैविटी नहीं बनाएंगे। ओके, इसलिए हम इसे बोलते हैं ओपन डाई फोर्जिंग। सिंपली हमारे पास फ्लैट डाई होगी, उन फ्लैट डाई के इन बिटवीन हम वर्क पीस को रखेंगे, वर्क पीस के ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे और वर्क पीस डिफॉर्म हो जाएगा। इसे हम बोलेंगे ओपन डाई फोर्जिंग, क्योंकि जो हम इसमें डाई यूज कर रहे हैं उसमें कोई कैविटी नहीं बनी। ओके, नेक्स्ट हमारे पास होती है इंप्रेशन डाई फोर्जिंग। इसे हम क्लोज डाई फोर्जिंग भी बोल देते हैं। इंप्रेशन फोर्जिंग में क्या होता है, जो हम टू डाई यूज करते हैं उनमें हमने कैविटी बनाई होती है, इसलिए हम इसे बोलते हैं इंप्रेशन डाई फोर्जिंग और क्लोज डाई फोर्जिंग। ओके, इन इंप्रेशन डाई फोर्जिंग द डाई सरफेस कंटेन अ शेप दैट इज गिवन टू वर्क पीस ड्यूरिंग द कंप्रेशन। ओके, दस रिस्ट्रिक्टिंग मेटल फ्लो सिग्निफिकेंटली। ओके, इसमें क्या होगा, जो डाई है उसमें हमने कैविटी बनाई होगी जैसा हमें आउटपुट में वर्क पीस चाहिए। ओके, इन बिटवीन हम डाई वर्क पीस को रखेंगे। ओके, अपर डाई को मूव कराएंगे और वर्क पीस के ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे और वर्क पीस डिफॉर्म हो जाएगा अकॉर्डिंग टू कैविटी। इसे हम बोलते हैं क्लोज डाई फोर्जिंग। ओके, देर इज अ सम एक्स्ट्रा डिफॉर्म मटेरियल आउटसाइड द डाई इंप्रेशन विच इज़ कॉल्ड फ्लैश। जो हमने देख रहे हैं, आप डायग्राम में देख रहे हैं, जो हमने कैविटी बनाई है इससे थोड़ा सा बाहर मटेरियल आ चुका है, इसे हम बोलते हैं फ्लैश। ओके, दिस विल बी ट्रिम्ड ऑफ लेटर। इसे हम आफ्टर द प्रोसेस हम इसे रिमूव कर देते हैं। ये जो फ्लैश है इसे हम इंप्रेशन डाई फोर्जिंग प्रोसेस के बाद इसे हम रिमूव कर देते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे पास होती है फ्लैशलेस फोर्जिंग। जैसे इंप्रेशन फोर्जिंग है उसमें फ्लैश बनती है, इसमें क्या होगा, फ्लैश नहीं बनेगी। ओके, वैसे ये प्रोसेस सिमिलर है टू क्लोज डाई फोर्जिंग, मगर इसमें फ्लैश नहीं बनेगी। ओके, इन फ्लैशलेस फोर्जिंग द वर्क पीस इज फुली रिस्ट्रिक्टेड विद इन द डाई एंड नो फ्लैश इज प्रोड्यूस्ड। The amount of initial workpiece used must be controlled accurately so that it matches the volume of die cavity. ओके, इसमें क्या होगा, हम एक क्लोज रीजन में अपर डाई को विद रिस्पेक्ट टू लोअर डाई मूव कराएंगे। ओके, जिसकी वजह से फ्लैश प्रोड्यूस नहीं होगी। ओके, इसे हम बोलते हैं फ्लैशलेस फोर्जिंग।
ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी मेरे चैनल को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू।